आज का टॉपिक है हिक्कप यानी हिचकी। हिचकी आनी आम बात है, लेकिन कई बार ये परेशान कर देती है। घरेलू नुस्खे से हिचकी में आराम मिल सकता है। नुस्खा नंबर 1, सौंठ, आंवला और पीपल का 1-1 ग्राम पाउडर को शहद या मिश्री के साथ चाट कर खाएं। नंबर 2, कुटकी के पाउडर को 1 से 2 चुटकी की मिकदार में शहद के साथ मिलाकर दिन में 3 से 4 बार खाएं। नंबर 3, 1 चम्मच चीनी मुंह में डालें और पानी पी लें। इससे हिचकी में आराम मिलता है। और भी जानकारी के लिए वाजिदी हर्बल को सब्सक्राइब करें। बेहतर इलाज के लिए डॉक्टर वाजिदी से मिलें।